नमस्कार दोस्तों, आप सभी का धमाका किचन में स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बच्चों के सर्दी जुकाम दूर करने का घरेलू नुस्खा। तो आप हमारी वीडियो देखते रहना। देखिए दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है, बदलते मौसम में अक्सर छोटे बच्चों को सर्दी जुकाम होता रहता है। तो उसके बचाव के लिए हम यहाँ पे ये सरसों का अजवाइन का तेल बनाएंगे। तो आप देखते रहना। तो यहाँ पर हमने ये आधी चम्मच अजवाइन, आधी चम्मच मेथी और ये थोड़ी सी हमने हींग और 5-6 कली हमने ये लहसुन की ले ली हैं। और इधर हमने ये आधी कटोरी सरसों का तेल ले लिया है। देखिए दोस्तों, हमने ये गैस पे कटोरी रख दी है। इसमें हम ये तेल डाल देंगे और इसे गर्म होने देंगे। देखिए दोस्तों, तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें लहसुन के जवे डाल देंगे और इसे लाल होने देंगे। देखिए दोस्तों, लहसुन के जवे हमारे हल्के हल्के ये लाल हो गए हैं। अब हम इसमें ये हींग डाल देंगे और ये मेथी भी डाल देंगे। इसे भी लाल कर लेंगे थोड़ी देर तक। अब हम इसमें ये अजवाइन डाल देंगे। देखिए दोस्तों, हम इसे 2-4 मिनट तक पकने देंगे ताकि ये जल जाएं अच्छे से। देखिए दोस्तों, हमारे लहसुन के जबे ये सब जल गए हैं। तो हम गैस बंद कर देंगे। देखिए दोस्तों, तेल हमारा ठंडा हो गया है। अब हम इसे एक छलनी से छान लेंगे कटोरी में। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, अक्सर ठंडियों में बच्चे बीमार पड़ जाते हैं, सर्दी जुकाम हो जाता है। तो उससे बचने के लिए ये तेल बहुत लाभदायक है। अगर जैसे बच्चों को आप नहलाते हो, नहलाने के बाद इसे हल्के हाथों से गले पे और पसलियों पे लगा सकते हो और रात को सोने के टाइम भी लगा सकते हो। छाती पे और गले पे हल्के हल्के हाथों से ही मलें। और इस तेल को बड़े भी लगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।